हाँ तो हेलो गाइस, वेलकम करने वीडियो के साथ। तो आज की वाली वीडियो में हम एक और फिर से खेलने जा रहे हैं कार सिमुलेटर 2। तो आज आपको आखिरी वाली वीडियो में पता ही होगा कि हमने एक हाउस खरीदा था। तो गाइस हमने आज उसमें एक न्यू कार खड़ी करने वाले हैं। तो चलते सबसे पहले तो हम अपने एक पुराने हाउस में यहाँ रखे थे, तो इसको करते ऑफ और चलते हैं यहाँ से नीचे की ओर। तो गाइस हम आ गए। देखो गाइस मैंने क्या लुक रखी इन गाड़ियों की। गाइस सबसे हम अपनी कोच कार लेके जाए, तो वही हम अपनी ये लेकर चलते गाइस। तो गाइस हम चलते इसमें और बैठते सबसे पहले तो इसके दोनों इंडिकेटर हो और इसको चल जाते हैं सबसे पहले। अबे अबे भाई क्या स्पीड हो इसमें। तो गाइस मैंने एक निकाल रहा हूँ इस कार को, तो मैं लेकर चलता हूँ इसको सीधा अपने उसी हाउस पर जो मैंने लास्ट वाली वीडियो में परचेज किया था। तो मिलते हैं आपको वहीं। हाँ तो गाइस हम बजाते बजाते अपने घर को पहुँचने ही वाले हैं। तो एक ड्रिफ्ट के साथ चलते हैं यहाँ पर। अबे भाई साहब कई लंबी ड्रिफ्ट थी गाइस। तो ये अपने पास दो हाउस है और दोनों के पास एक शोरूम है। तो आज उस घर के पास भी एक शोरूम है। भाई क्या बचाऊँ मैं गाड़ी में टकता, पर घर में जाकर ठुक गया। तो आज मैं एक ड्रिफ्ट के साथ ये गया भाई। भाई बहुत डैमेज हो गई होगी अपनी कार। तो आज चलता हूँ इसके अंदर सबसे पहले तो। चल जा सिम सिम। तो आज लास्ट वाली वीडियो में मैंने इसका टूर भी नहीं दिया था, तो आज की इस वाली वीडियो में हम इसका टूर देने वाले हैं। तो भाई मैंने यहाँ पर अभी अपनी कार पार्क कर दी है और इसका ड्रिफ्टिंग मोड ऑफ कर कर इसमें चलते हैं। यहाँ से ऑफ कर देते कार को, फिर ऑन होगी नहीं होगी। चलते हैं यहाँ से सीधा ऊपर की ओर। तो इसने आप घर के मुझे हाँ तो भाई हम आ गए नीचे। हमने पूरा घर का टूर दे दिया ऊपर से। अभी चलते हैं अपनी कार लेकर बाहर। तो भाई अपनी ऑटोमेटिक कार ऑन तो हो गई है, अभी चलाते हैं इसको। अबे अबे भाई तो जो मैंने भगा ली अपनी कार यहाँ से। एक देखते अच्छी सी कार लेते हैं। अबे भाई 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 बच गए गाइस, गंदे वाले ठुकते नहीं तो। बस रुक जा बे, बस। तो ये रुक गए यहाँ पर। हम अपनी कार ऑफ करते हैं और चलते हैं यहाँ से। तो गाइस हम कार के अंदर आ गए शोरूम के। वो सब वीआईपी कार कई लग रही थी। तो भाई यहाँ पर $100 में ये मिल जाए। इसकी टेस्ट ड्राइव लेते हैं। तो इसके कुछ अच्छा है इन इसमें जो खरीदूँ मैं इसको। अबे चलना भाई। साउंड देखना भाई, साउंड देखना इसका। तो गाइस मैंने ये कार फाइनली लेने की सोच ली है, तो मैं इस कार को खरीदने वाला हूँ। बहुत साहब इतने तो भाई अपने की ये BMW आ गई थी जो बाहर खड़ी है अपनी BMW। इतने में BMW आ गई थी अपनी। तो हम खरीदते हैं भाई अब इसको। इसको फुली मॉडिफाइड करवाते हैं। उसका साउंड दिखाता हूँ आपको, क्या साउंड इसका देखना देखना। अरे देखना भाई अभी। अबे देखो आज क्या साउंड है भाई इसका। तो मिलते हैं आपको मॉडिफिकेशन की दुकान पर। तो आज हम पहुंच चुके हैं अपनी शॉप पर। तो पे कैंसिल हो। तो आज हम पहुंच चुके हैं अपनी शॉप पर। सबसे पहले तो इसमें यहाँ पर से अपना कलर करवाते हैं। अपना कलर रहेगा वाइट वाइट। अभी देखना भाई इसका स्मोक देखना। ये देखो भाई क्या लग रही है लुक इसकी। तो आज चलते इसको लेकर यहाँ से। तो आज आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना और ऐसी ऐसी चैनल पर अच्छी अच्छी वीडियो आती रहती है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते जल्दी अगले वीडियो में, जब के लिए बाय।